आओ यार ज्यादा समय ना गवाते हुए जल्दी से इस वीडियो को आइए देखते हैं। नंबर 5 पर आ जाता है पॉइजन डार्ट फ्रॉग। पॉइजन डार्ट फ्रॉग एवरग्रीन फॉरेस्ट में पाए जाने वाला एक ऐसा मेंढक है जिसे छू लेने मात्र से आपकी जान चली जाएगी। इसकी स्किन के चटक रंग को देखकर आप आसानी से ही अंदाजा लगा सकते हो कि ये दाल में कुछ काला नहीं बल्कि पूरी की पूरी दाल ही काली है वाला केस है। दरअसल इस मेंढक की स्किन ही नहीं, ये पूरा मेंढक ही बहुत जहरीला होता है और ऐसा माना जाता है कि इसके शरीर का जहर 10 एडल्ट ह्यूमंस या तो फिर 20,000 चूहों को एक झटके में मार देने के काबिल होता है। नंबर 4 पर आ जाता है स्पेनिश फ्लाई। स्पेनिश फ्लाई हमारे पिछले वाले मेंढक से बहुत छोटी होती है परंतु उतनी ही ज्यादा खतरनाक भी मानी जाती है। इस मक्खी की बॉडी कैथेड्रिन नाम का जहर प्रोड्यूस करती है जो कि अगर हमारी त्वचा में जरा सा भी लग जाए तो हम में से किसी को भी आसानी से मार सकता है। साथ ही विक्टिम की त्वचा कट फट भी जाती है और बहुत खून भी आने लगता है। अगर इस मक्खी को कोई छिपकली या तो सांप जैसा जीव खा लेता है तो उसका पूरा डाइजेस्टिव ट्रैक्ट ही फट जाता है और मक्खी के जहर के कारण विक्टिम कोई जानवर हो या इंसान, उसकी तत्काल मौत होना एकदम तय है। नंबर 3 पर आ जाता है ब्लू रिंग्ड ऑक्टोपस। तो अब दोस्त इसे देखो, ब्लू रिंग्ड ऑक्टोपस की एक ऐसी प्रजाति है जो कि दुनिया के तीसरे सबसे जहरीले जानवरों में आती है। इनके शरीर में अजीब नीले रंग के स्पॉट्स होते हैं, मतलब ये जीव अलग ही बहुत खतरनाक दिखाई देता है। क्रिकेट बॉल के जितना बड़ा दिखने वाला ये जीव इतना खतरनाक होता है कि इसकी एक बाइट में 26 लोगों को आसानी से मारा जा सकता है। साथ ही इसके काट लेने पर बिल्कुल भी दर्द नहीं होता, परंतु इसके जहर के न्यूरोटॉक्सिन्स सामने वाले को कुछ ही घंटों के अंदर बहुत वीक बना देते हैं और फिर लंग्स को डैमेज कर विक्टिम को मार देते हैं। इसी के साथ आज तक इस जहर का कोई एंटीडोट भी नहीं बना पाया, मतलब सीधी लाइलाज मौत होना एकदम तय है। नंबर 2 पर आ जाता है द किंग कोबरा। इस सांप के बारे में आप सभी को ये तो पता ही होगा कि ये बहुत ही ज्यादा खतरनाक सांप होते हैं, पर दोस्त ये भी जान लो कि ये सांपों की दुनिया का सबसे खतरनाक और दुनिया का दूसरा सबसे खतरनाक जीव है। द किंग कोबरा के जहरीले वार के बारे में आपको बता दूं कि इनका जहर दूसरे सांपों के जैसा टॉक्सिक तो नहीं होता, पर बहुत ही ज्यादा मात्रा में इजेक्ट हो जाने के कारण विक्टिम कोई जानवर हो या इंसान बहुत ही जल्दी मारा जाता है। ये सांप तकरीबन 15 फीट तक लंबे हो जाते हैं और कितने खतरनाक दिखते हैं वो तो आप सामने ही देख सकते हो। नंबर 1 पर आ जाता है बॉक्स जेलीफिश। तो ये है हमारी आज की लिस्ट के नंबर 1 पर आने वाला जीव। हाँ भाई, बॉक्स जेलीफिश, ये छोटी सी दिखने वाली बड़ी प्यारी मछली दुनिया की सबसे खतरनाक चीज है। इसके पूरे शरीर में छोटे छोटे कांटे होते हैं और इसका हर रोम इतना खतरनाक होता है कि अगर ये किसी से टच भी हो जाए ना तो विक्टिम का खेल खत्म होना एकदम तय है। इस फिश का जहर इतना पावरफुल होता है कि विक्टिम दर्द के कारण ही अपना दम तोड़ देता है और अगर दर्द सह भी लिया तो इसके जहर का कोई इलाज ही नहीं है। मतलब अगर किसी पर बॉक्स जेलीफिश ने अटैक किया है तो विक्टिम या तो तुरंत मारा जाएगा या फिर थोड़ी देर के बाद में अपने आप मर जाएगा। ये फिश कैसी दिखती है उसे आप भाई अच्छे से देख लो और इन सभी जानवर